हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे मेडिसिन की जो पुराने से पुराने और सूखे खांसी को 10 दिनों के अंदर में ठीक कर देता है। जी हाँ, हम लोग बात कर रहे हैं एस्कोरिल एलएस सिरप की, जो ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाया गया है। इसका कंपोजिशन है लीवोसल्बुटामॉल, सल्फेट, एम्ब्रोजल हाइड्रोक्लोराइड एंड ग्वाइफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट। ये 100 ml का एक सिरप है जिसका प्राइस आप देख सकते हैं 98 रुपया और 50 पैसा है। 98.5 रुपये का ये सिरप है और आप इसका कॉम्पोजिशन भी देख सकते हैं। ये प्रत्येक 5 ml में इसमें लीवोसल्बुटामॉल जो है आप देख सकते हैं वो 1 mg है और एम्ब्रोजल हाइड्रोक्लोराइड जो है वो 30 mg है और ग्वाइफेंसिन जो है वो 50 mg का है। इसका कलर है टार्ट्राजिन, ये टार्ट्राजिन कलर का है और इसको 25 डिग्री टेम्परेचर के पर ही रखें तो ये सेफ रहेगा। इसको फ्रिज में नहीं रखना है, इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे रखना है, ठीक है। और इसको पीने के बारे में मैं बता दूं तो 2 साल से ऊपर के बच्चे को ही देना है, 2 साल से नीचे के बच्चे को नहीं देना है। 2 साल से 10 साल के बीच के बच्चे को आप 5 ml दे सकते हैं और 10 से 15 साल के बच्चे को आप 7.5 ml यानी 1.5 ढक्कन इससे दे सकते हैं और 15 से ऊपर के बच्चों को 15 से ऊपर के आदमी को आप 2 ढक्कन यानी 10 ml 3 टाइम दे सकते हैं। तो ये एस्कोरिल एलएस सिरप है, आप इसका यूज़ करिए। मैं करके देखा हूँ, ये मुझे अच्छा लगा, ये बहुत इफ़ेक्टिव है, इसलिए मैं आपको भी बता दिया हूँ। आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ही बेहतरीन दवा है। ये पुराने से पुराने और सूखी खांसी को ठीक कर देता है 10 दिनों के अंदर में। ये बहुत ही बेहतरीन दवा है।